जागा जे आहेत क्रॉस होणार हवाला त्या हवाला मार्केटचा आजचा जो काही स्टँड होता तो भारतीय जनता पक्षाचा दोनशे नव्वदचा स्टँड होता असं अशी माझी माहिती त्याच्यामुळे जे काही स्पेक्युलेटिव्ह मार्केट आहे त्या स्पेक्युलेटिव्ह मार्केट आता असताना था हळूहळू खाली यायला लागले मी अपेक्षा अशी बाळगतोय की आम्ही जो फिगर अगोदर हे केला होता तोपर्यंत स्पेक्युलेटिव मार्केट येईल पाच सहाव्या असं मला वाटतं बरंसाहेब बारामती लोकसभा मतदारसंघात फार चर्चेत राहिलेलं आहे दोन पवार एका पवार वर्षेस दोन पवार दुसरे पवार अशी ही लढत पाहायला मिळाली विशेषतः आज हा प्रश्न विचारण्याचा थेट तुमच्याशी संबंध नाही आहे तरी पण विचारतोय

अबुल लेमान म्हणून असणारे आय पी एस अधिकारी होते चार वर्षापूर्वी त्यांनी व्हॉलेंट रिटायरमेंट घेतला महाराष्ट्राची कॅडरटमध्ये असल्यामुळे त्यांनी महाराष्ट्र गव्हर्नमेंटला त्यांच्या असताना व्हॉलेंटरी रिटायरमेंट त्यांनी असताना दिला महाराष्ट्र शासनाच्या लेवलवरती तो मान्य करण्यात आला त्यांनी आर सी ए वरती असणारं एक पुस्तक लिहिलं होतं त्याच्या संदर्भातून त्यांना असणार एक नोटीस सुद्धा इश्यू झाली होती महाराष्ट्र शासनाचं ओपिनियन त्याच्यामध्ये असणार होतं की त्या पुस्तकामध्ये गवर्नमेंटच्या विरोधातल्या काहीही या गोष्टी नाही आहेत त्याच्यामुळे इन्क्वायरी होऊ शकत नाही आणि समजा इन्क्वायरी जरी झाली

राजीनामा तो ज्यादा महाराष्ट्र शासना ने एक्सेप्ट किया ने तो फॉर्मलिटी मन सेंट्रल गवर्मेंट क्या कारण कि अपॉइंटिंग अथॉरिटी जी है कंट्रोलिंग अथॉरिटी अपॉइंटिंग अथॉरिटी कंट्रोलिंग अथॉरिटी है महाराष्ट्र शासन होता मैं कंट्रोलिंग अथॉरिटी संगे बरबर का भक्का नहीं है इन्क्वायरी नहीं है त्याच्यामुळे अपॉइंटिंग अथॉरिटीला त्यांनी सांगितलं की तुम्ही असं त्यातून निरीक्षित करावा परंतु आर्थिक फॉर्मेलिटी म्हणून आहे वाटलं याच्यामध्ये इंदिरा गांधींच्या मॅटरमध्ये रायवर रायवडीच्या याच्यामध्ये कोर्टाने असं म्हटलं आहे की ज्या क्षणाला त्यांनी राजीनामा सादर केला त्या क्षणाला त्याचे आणि गव्हर्नमेंटचे संबंध तुटलेले आहेत तो, तो एक्सेप्ट केली का गवर्नमेंटकडे कायदेशीर मार्ग नाही परंतु एक मुस्लिम व्यक्ती म्हणून असणार त्या ठिकाणी पाळण्यात आलं आणि गवर्नमेंटनी त्याचा राजीनामा आजही एक्सेप्ट केलेला नाही अशी गोष्ट कायदा असं म्हणतो दोन वर्ष तुम्ही एकदा voluntary retirement चा अर्ज दिलाय तो एक तो controlling authority ने accept केलेला आहे appointing authority फक्त formally release letter तुम्हाला असायला देत त्याच्यामुळे यू आर नॉट कन्सिडर्ड एज अ गव्हर्नमेंट सर्वंट यु आर नॉट कन्सिडर्ड एज अ गव्हर्नमेंट सर्वंट आणि म्हणून तुम्हाला असता अर्ज झाला पाहिजे पण दुर्दैवाने आरोनी वेगळ्या रीतीने असतात त्या ठिकाणी पाहिलं

उसकी वजह यह है कि बारामती में एन के जो कैंडिडेट है सुप्रिया हुए उनको हम लोग ने खिलाफ़ कैंडिडेट नहीं खड़ा किया और कार्यकर्ताओं से कहा था कि ये आप उनकी चीज के लिए कामकाज करें और इसलिए जानकारी होने के बाद भी हम लोग ने इस बात को उजागर नहीं किया उसकी वजह यह है कि उनके इलेक्शन कोई असर ना हो आज पाँच बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस हमने की उसकी वजह यही है कि छः बजे वोटिंग बंद होगा हम जो है वो शरद पवार से ये पूछना चाह रहे हैं कि चार दिन पहले उन्होंने राजनाथ सिंह को फ़ोन क्यों किया उसकी वजह क्या है एक तरफ बीजेपी की सरकार आनी ही चाहिए ऐसे आप तो पब्लिकली कह रहे हो और दूसरी तरफ बीजेपी में जो दो कैंप बने हुए हैं एक अमित शाह का कैंप है और दूसरा राजनाथ सिंह का है। अमित शाह और शरद पवर ये दोनों अलग अलग खेने में हैं बी सी सी आई के मुद्दों पर लेके इसलिए दोनों की लाइन अलग है और इसलिए दोनों एक साथ बैठ ले सकते हैं राजनाथ सिंह से शरद पवार जी की क्या बात हुई वो हम पूछना चाहते हैं क्या एनसीपी की पाँच सीटों पर लेके उनकी बातचीत हुई है या एक नाथ शिंदे मुंबई के जो तीन सीटें लड़ रहे हैं इसके लेके आपकी बातचीत हुई है और क्या वो उद्धव ठाकरे के बारे में उससे बातचीत हुई तीन सीटों के बारे में ये लोगों के सामने उनको उन्होंने जानकारी देनी चाहिए ऐसी वंचित रही मांग कर रहे हैं कि किसने जानकारी तो देनी चाहिए शरद पवार शरद पवार ने देनी चाहिए हम हाँ राजनाथ सिंह से पूछते समझे बीजेपी मुद्दा वो एजेंडा है और शरद पवार यही कह रहे हैं कि हम तो बीजेपी को हराना है इसलिए शरद पवार ने जानकारी देनी थी मैं आपने बीच में एक स्टेटमेंट किया था कहा था कि भविष्य में अगर चुनाव होने के बाद फिर से उद्धव ठाकरे पार्टी या शरद पवार की पार्टी जा सकती है बीजेपी के साथ एनडीए के साथ क्या आपको संभव नजर आती है इस फोन के द्वारा देखिए मैं इतना ही कहूँगा कि जब हमसे बातचीत कर रहे थे हमने एक मुद्दा रखा था कि हम अपन सेकुलर वोट से जीतने वाले हैं। इसलिए इस सेकुलर वोट को कहीं ना कहीं तो भी आश्वासित करना होगा और वो आश्वासन ये होना चाहिए कि भैया पांच साल के लिए या उसके पहले असेंबली जब तक या पार्लियामेंट जब तक भंग नहीं होता है। उस वक्त तक हम लोग कांग्रेस बीजेपी के साथ में जाएंगे नहीं ऐसा पब्लिक लिए हम लोग ने स्टेटमेंट देना चाहिए और पब्लिक को आश्वासित करना उस वक्त जो है वो दोनों पार्टियां चुपचाप बैठी और ऐसा हम लोग नहीं कर सकते ऐसा उन्होंने कहा था इसलिए जब ये राय आंखों देखा हाल जिसको कहते हैं पता होने की वजह से ऐसे बातें जब आती है तो हम लोगों ने कहा कि उचित है कि इस मुद्दे को तो पब्लिक तो करे और शरद और से पूछे भी आपकी बातचीत क्या हुई ये लोगों को बता सर यदि एनसीपी की ओर से कोई जवाब नहीं आया तो वंचित बहुजन वा, आघाड़ी का अगला कदम क्या होगा तो, तो वही कहूँगा कि लोगों ने मानना और कोई तो भी राजनीति जो बात कर रहे हैं कि बीजेपी को हराना है उससे इस और इसका जवाब नहीं मिल रहा है तो इसका मतलब है कि और कुछ राजनीति करना चाहते हैं

बीजेपी देवेंद्र जी कह रहे उनके बाकी नेता कह रहे की अहमदनगर हो या फिर पुणे हो ऐसे बहुत से शहर है जहाँ पर एनडीए की महायुति के उम्मीदवारों के खिलाफ नाम लेकर पत्ते जारी किए जा रहे हैं और तरह से जिहाद का जो है वो खेता जा रहा है जहां तक मेरी हमारी जानकारी है फतवा निकला है ऐसा ऐसी बात नहीं है लेकिन कुछ मुस्लिम संगठनों ने और खरीदी हुई मुस्लिम संगठनों से मैं कहूंगा एक वीडियो वायरल हो चुका है उसमें उन्होंने पूना की बात कही है शुरू की बात कही है और मावल की बात कही है बारामती और बारामती की बात है उसमें लेकिन जो व्यक्ति बातचीत कर रहा है उसकी ज़बान से वो मौल है ऐसा मैं नहीं, नहीं समझता या काजी है ऐसा नहीं है वो एक आम मुसलमान है और एक संगठन के माध्यम से वो ऐलान कर रहा है कि हमारा ये संबंध है मतलब हम इसको समर्थन कर रहे हैं मैं ये समझता हूँ कि हर कोई समाज को अधिकार होता है किसको सपोर्ट करना किसको नहीं सपोर्ट करना वैसे ये मुस्लिम संगठन के कार्यकर्ता जो है उन्होंने अपनी बयानबाजी की है ये पूरे मुस्लिम समाज का राय है ऐसा मैं उसको नहीं मानता हूँ और आ, जो फतवे निकलते हैं वो फतवे निकलने की जगह होती है वो पब्लिक प्लेसेस नहीं होता वो हमेशा मस्जिदों से ही निकलते हैं क्योंकि वहाँ वो अल्लाह के रहने की जगह है ऐसा मुस्लिम समाज के राय है और फतवा वहीं से निकल सकता है ये तो मेरे से पब्लिक प्लेटफॉर्म से बातचीत के है इसलिए उसको फतवा नहीं होना चाहिए कि ऐसा हो रहा है क्या आपको लगता है बीजेपी के आरोप लगा के ऐसा हो रहा है कोई जगह बीजेपी बीजेपी के, के, के भी कई संगठन जो है वो भी ये ऐलान कर रहे हैं कि फलाने फलाने को वोट मत दो वो भी हिंदू संगठन के मेरे तो ख्याल से ये आरोप लगाना कि भैया मुस्लिम संगठन ये कर रहा है उसी तरह से हिंदू संगठन के कुछ लोग जो है वो भी अपनी राय बता रहे हैं इनको करो इनको करो उसमे एतराज करने की कोई बात ऐसा नहीं मानता जो अपनी राय है वो लोगों के सामने रख रहे है। मानना है तो मानेंगे नहीं मानना है तो नहीं मानेंगे